अरे किज्जा है, आ जाने पैग मारेंगे। मेरे खांसी हो रही है, दवाई लेने जाओ डॉक्टर के। एक पैग मार ले, आज सारी खांसी ठीक हो जाएगी। तू पागल हो जाएगी, दवाई तो ठीक होगी। भाई साहब खांसी की दवाई दे दो। ले भाई, सुबह शाम या दवाई पी लिए। ये कितने रुपए की है? यह 400 रुपए की है। बना मेरा बैग। और तू डॉक्टर के जाओ दवाई लेने। डॉक्टर की दुकान पर 22 पे ठीक हो जाऊंगा मैं।